पता नहीं ये पौधे आत्मनिर्भर कब बनेंगे। अपना काम खुद से करते ही नहीं है ये लोग। एकदम मैनर्स नाम की चीज ही नहीं है इन लोगों में। इनके माँ बाप ने इन्हें कुछ नहीं सिखाया। एक मिनट, इनका माँ बाप तो मैं ही हूँ। हाँ तो क्या हुआ, आजकल के बच्चे माँ बाप की बात कहाँ मानते हैं। कलयुग आ ही गया है। वैसे भी मुझे लगता है कि इन लोगों ने मोदी जी के आत्मनिर्भर बनने वाले स्पीच को ध्यान से सुना ही नहीं। मैंने तो मोदी जी की इस बात को इतना सीरियस लिया है, पहले मैं इंतजार में रहता था कि कोई मस्त जोक मारेगा तो मैं हंसूंगा, पर अब नहीं। अब मैं यूं ही बिना जोक के ही हंस देता हूँ। मैं तो इतना आत्मनिर्भर हो गया हूँ कि मैंने फैसला किया कि मैं